आपके पास Realme P1 है या P1 Pro 5G है, तो उसके अंदर आप स्क्रीन टच साउंड या फिर डायलिंग साउंड या फिर स्क्रीन लॉक साउंड को आप कैसे बंद कर सकते हैं। तो उसको करने के लिए आपको जाना होता है सेटिंग में। यहाँ पे आपको दिख जाएगा साउंड एंड वाइब्रेशन, इस पे आपको चले जाना होता है। तो यहाँ पे आपको कुछ इस तरह से सामने आ जाता है, नीचे की साइड जाएँगे, यहाँ पे आपको मोर साउंड का ऑप्शन आएगा, यहाँ पे आपको टैप कर लेना होता है। यहाँ पे आपको कुछ इस तरह से देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पे आपको फर्स्ट नंबर पे दिख जाता है डायलिंग पैड साउंड, इसको आप बंद कर देंगे। आप किसी को भी नंबर मिलाएँगे, यहाँ पे कोई भी साउंड नहीं आएगा। बाकी यहाँ पे आपका है स्क्रीन लॉक साउंड, तो इसको भी बंद कर लीजिएगा। बाकी स्क्रीनशॉट होता है, जब आप स्क्रीनशॉट लेते हो तब होता है, तो उसका भी बंद करना है तो आप कर लेंगे। बाकी ये डिलीटिंग साउंड है, तो इसको भी बंद कर लीजिएगा। बाकी फिंगरप्रिंट एनिमेशन साउंड, इसको ऑन कर लीजिएगा, ये काफ़ी यूनिक लगता है जब इसकी आवाज़ आती है, तो ये आप अपने फ़ोन में कर लेंगे। तो अगर वीडियो अच्छी लगेगी तो लाइक, कमेंट, शेयर, सब्सक्राइब कीजिएगा और ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए आई बटन पे क्लिक करिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।